एवरीवन, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल सुरजीत एसपीएस। तो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं आपकी एक रिक्वेस्ट पे। आपकी एक डिमांडेड रिक्वेस्ट है कि सर हमें बताइए कि डिफरेंट कैटेगरीज के लिए कितनी जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो टाइपिंग टेस्ट के लिए गई है जेओए आईटी एग्ज़ाम की। तो उस बारे में हम डिटेल में बात करने वाले हैं। और मैं आपको ये बता दूं कि देखिए, एग्जैक्ट बताना कि कितना किस कैटेगरी में कितनी है जो मिनिमम कट ऑफ गई है इस एग्ज़ाम के लिए, कंपैरेटिवली डिफरेंट टास्क है। लेकिन फिर भी हमने कोशिश की है, जितने भी एस्पिरेंट से हम बात कर सकते थे, ठीक है। बहुत सारे सोर्सेज से हमने बात की है, बहुत सारे एस्पिरेंट से बात की है, ठीक है। उनके एक्सपीरियंस को हमने एक तरह से मेज़र किया है, ठीक है। जो उन्होंने बताया है उनके बेसिस पे ही हम जो है वो आज का ये वीडियो एग्जैक्ट तो नहीं मैं कहूँगा, लेकिन कोशिश कर रहे हैं कि आपको एक आइडिया दे दें कि इतने इतने मार्क्स वाले जो कैंडिडेट हैं वो इस टाइपिंग टेस्ट के लिए जो है एक तरह से क्वालिफाई हुए हैं, या फिर जिन्होंने जो है ऑब्जेक्टिव स्क्रीनिंग टेस्ट जो है वो क्लियर किया है। तो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सुरजीत एसपीएस को सब्सक्राइब ना किया हो तो कर लें, और साथ ही साथ आप बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपको न्यू अपलोडेड वीडियोस के जो नोटिफिकेशन है वो टाइमली मिलते रहें। तो चलिए गाइस, वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जनरल कैटेगरी के साथ कि कितने मार्क्स वाले बच्चों को या फिर एस्पिरेंट्स को जो है वो कॉल आई है। तो सबसे पहले आप यहाँ देख पा रहे होंगे, कैटेगरी हमारी फर्स्ट है जनरल। और यहाँ पे जो मेरे अनुसार एक अनुमान है कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ फॉर टाइपिंग टेस्ट है वो 37.5 से 38.5 के बीच में जिनके मार्क्स होंगे उनको जो डेफिनेट मैं इतना एकदम मुझे कॉन्फिडेंस अब आ रहा है जनरल में स्पेशली, कि इनको जो कॉल है वो एक तरह से आ गई है। इनका जो स्क्रीनिंग टेस्ट हुआ है जेओआईटी का वो क्वालिफाई हुआ है, ठीक है। ये टाइपिंग टेस्ट की प्रैक्टिस इन्होंने स्टार्ट कर दी होगी बहुत पहले से ही। उसके बाद नेक्स्ट कैटेगरी की बात करते हैं, ये है जनरल ईडब्ल्यूएस। तो जनरल ईडब्ल्यूएस में अगर जिनके मार्क्स 36 और 37 के बीच में है या इनसे ज़्यादा जो भी हैं, वो ऑटोमेटिक एक चॉइस रहते हैं फॉर क्वालिफिकेशन ऑफ ऑब्जेक्टिव स्क्रीनिंग टेस्ट, ठीक है। तो 36 से 37 के बीच में ऐसा अनुमान है मेरा कि यहाँ से इनको कॉल जो है वो आ गई होगी, इनका स्क्रीनिंग टेस्ट जो था वो क्वालिफाई हो चुका होगा, ऐसा मैं स्पेकुलेट कर सकता हूँ। उसके बाद जो हमारी थर्ड कैटेगरी है दैट इज एस टी अनरिजर्व्ड। एस टी अनरिजर्व्ड में मैं ऑलमोस्ट 99% श्योर हूँ कि ये 37 और देयर अबाउट 37 या एक दो मार्क्स ऊपर नीचे इतना ही रहा होगा। अदरवाइज़ ये पूरा मैं आपको यहाँ पे श्योरिटी के साथ कह सकता हूँ कि 37 या इससे एक दो मार्क्स जो है ऊपर नीचे हो सकता है। अदरवाइज़ ये इतने पे ही जो है वो एस्पिरेंट्स का एग्ज़ाम क्वालिफाई हो गया होगा, वो टाइपिंग टेस्ट की प्रैक्टिस कर चुके होंगे या कर रहे होंगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं एस टी बी पी एल की। एस टी बी पी एल की बात करें तो एस टी बी पी एल की जो मैंने यहाँ से एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ अपनी तरफ से बनाई है वो है 35 टू 36 के बीच में, ठीक है। जिनके मार्क्स इस रेंज में होंगे उनका जो है वो स्क्रीनिंग टेस्ट क्लियर हुआ होगा और उनको कॉल भी आ गई होगी, वो टाइपिंग भी प्रैक्टिस कर रहे होंगे। तो 35 से 36 के बीच में। उसके बाद नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं अदर कैटेगरीज की। नेक्स्ट है हमारी एस सी अनरिजर्व्ड। एस सी अनरिजर्व्ड की बात करें तो यहाँ पे 36, ठीक है। 36 मार्क्स जिनके भी हैं उनको डेफिनेटली एक तरह से कॉल आएगी, इसकी आ चुकी होगी। आपने जितने अगर 36 के सराउंडिंग में आपके मार्क्स बनते हैं तो इतने मुझे लगता है कि इनफ थे आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं एस सी बी पी एल, ठीक है। एस सी बी पी एल की बात करें तो एस सी बी पी एल एक तो काफ़ी रेयर होते हैं और यहाँ पे जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है काफ़ी कम जाने का आसार हैं, 34 36 के बीच में मैं ऐसे मान रहा हूँ। यहाँ से नीचे तक भी जा सकती है, ठीक है। 32 34 भी जा सकती है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे काफ़ी रेयर चांसेस और एस सी तो मिल जाती है, लेकिन सब कैटेगरी के साथ मिलना इट्स क्वाइट डिफ़िकल्ट, ठीक है। तो 34 36 के बीच में इनकी जो है एक्सपेक्टेड कट ऑफ और टाइपिंग रह सकती है स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए। और अब नेक्स्ट हम बात करते हैं ओ बी सी बी पी एल, जो कि काफ़ी ज़्यादा डिमांडिंग एक तरह से रिक्वेस्ट थी कि सर ओ बी सी बी पी एल की कितनी जो है वो कट ऑफ गई होगी। तो 33 34 इससे नीचे तक भी हो सकती है, ठीक है। तो 32 और 34 के बीच में मेरा अनुमान है कि इतने अगर आपके मार्क्स बन रहे होंगे तो आपको मतलब आसार आपके बन जाते थे, ठीक है, टाइपिंग टेस्ट में बैठने के। तो 33 से 34 ओ बी सी बी पी एल। उसके बाद नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं ओ बी सी अनरिजर्व।
तो ओबीसी अनरिजर्व 34.5 और 35 के बीच में अगर मार्क्स बन रहे होंगे तो डेफिनेटली मुझे लगता है कि उनको ज़रूर जो है वो टाइपिंग टेस्ट में बैठने का मौका मिलेगा, ठीक है। तो गाइज़ मैं यहाँ पे आपको बता दूँ कि 100% मैं श्योरिटी के साथ ये नहीं कह सकता हूँ, ठीक है। इसमें 1-2 मार्क्स ऊपर-नीचे हो सकते हैं, ठीक है। एक तरह से स्पेकुलेशन है और बहुत सारे एस्पिरेंट्स से बात की है, तकरीबन 100 एस्पिरेंट्स के करीब हमने बात करने की कोशिश की है। तो मुझे ऐसा अनुमान है कि शायद 1-2 मार्क्स ऊपर-नीचे हो सकता है, अदरवाइज़ ये जो पूरी आपको एक कट ऑफ की जो वीडियो मैं अभी आपको एक तरह से आपके लिए प्रोवाइड करवा रहा हूँ, ये जेन्युइन हो सकती है, ठीक है। फिर भी अगर आपको लगता है कि इससे 1-2 मार्क्स या जितना भी आपको डिफरेंशिएशन इसमें नज़र आता है, आप ज़रूर हमें अपने सुझाव अपने जो आपको क्या लगता है, आपकी क्या सजेशन है रिगार्डिंग दिस एक्सपेक्टेड कट ऑफ, वो हमें ज़रूर बताएँ। आप अपने अ, जो विचार काफ़ी अच्छे से हमें बताएँ, ठीक है? और कमेंट बॉक्स में किस तरह से आपके कितने-कितने मार्क्स बनते हैं, कितने पे आपको कॉल आई है टाइपिंग टेस्ट के लिए, वो ज़रूर हमें बताएँ। आपकी फ़ीडबैक हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होती है। आपने वीडियो में इसी तरह से आपने प्यार देना है। थैंक यू वेरी मच। थैंक्स फॉर वॉचिंग।